अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है जनाब? ठीक हो? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज गाड़ी है जी हमारे पास एक्सेंट 2015 मॉडल। ठीक है, इसमें मेजर जो फॉल्ट है ये आता है कि इसकी जो कंप्यूटर का है ये खराब हो जाता है, जिसकी वजह से ये देखें, ये कॉइल, इस कॉइल की वजह से जैसे ही कॉइल ऐसी खराब होता है, ये कॉइल का ये हाल कर देता है, बिल्कुल पिघल जाती है कॉइल। ठीक है, अब इसको खोलते हैं, खोल के देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। और उसका जो कंप्यूटर है, कंप्यूटर का आईसी लगाएंगे। आईसी लगाने के बाद ये जो है ना, इसको मुकम्मल करेंगे। ठीक है, ये वाली कॉइल 2 नंबर और 2 नंबर का ही आईसी लगाएंगे और कॉइल जो है ये न्यू इंस्टॉल करेंगे। ये कॉइल का हाल हुआ है। अब इसको निकालेंगे, इसको निकालेंगे, पहले ये खोल लेना। ठीक है, ओ, ये खोल लेना, ये खुल गया। इसको निकालने के लिए लास्ट डेबिट कवर खोलना पड़ा हमें। ठीक है, ये फिर जाके निकली, देखिए फुल हीट हुई थी और इसने चिपकी हुई थी अंदर, हेड के अंदर फुल। ये खोलना पड़ा। ये है जी कॉइल का इसका हाल। प्रॉब्लम है इस कॉइल की, वो इस कंप्यूटर में, कंप्यूटर में इनको खोलना है। ठीक है, देखिए जी आधी कॉइल निकल गई है, आधी इसके अंदर है। अब इसका डेबिट कवर खोल के फिर इसको निकालो। आधी कॉइल का ये हाल है, आधी इसके अंदर रह गई। हाँ जी दोस्तों, कंप्यूटर खोल लिया है। कंप्यूटर खोलने के बाद ले आए जिस इसको ऑपरेशन थिएटर में। इसको जो आईसी है, इसको चेक करने का जो तरीकाकार है वो ये है। ये देखें, ये कॉइल हो गया, ये है जी 2 नंबर कॉइल का। ठीक है, और ये देखें, पहले इसको चेक करवाएं। ठीक है, ये देखें, इधर भी नहीं है, इसको यहाँ बदल पे रख लेना है। इधर भी नहीं है, इसका भी नहीं है, ये भी ठीक है। और ये देखें, ये जो हमारी 2 नंबर कॉइल है वो हीट हुई हुई है। ठीक है, ये है जी इसके अंदर प्रॉब्लम। इसको अब हम चेंज करेंगे। ठीक है, ये हमने लेके रखे हुए हैं सारे टोटली ऐसे। दिखाओ दिखाओ। ठीक है, सारे ही लेके रखे हुए हैं। बस ये एक ये इंस्टॉल करेंगे और इसके अंदर एक न्यू कॉइल इंस्टॉल करेंगे और इंशाल्लाह हमारा जो तो वो है, ये जो मसला है वो फाइनल हो जाएगा। क्योंकि इसको खोल देंगे, निकाल के यहाँ से एक और इंस्टॉल कर देंगे, इसकी जो 7 का नंबर होगा। ठीक है, तो इंशाल्लाह एक कॉइल और एक ये आईसी लगाने से हमारी गाड़ी फाइनल हो जाएगी। ये है जिसकी पुरानी कॉइल, ये न्यू इंस्टॉल कर रहे हैं आईसी के साथ। कंप्यूटर रिपेयरिंग के बाद ये कॉइल लाजमी चेंज करनी है इसकी। ठीक है, ये कॉइल न्यू इंस्टॉल करो जी, गाड़ी स्टार्ट करो। हाँ, गाड़ी भी अल्हम्दुलिल्लाह फाइनल हो चुकी है। ये 2 नंबर कॉइल थी। ठीक है, ये काम कर रही है। आप कैसे लगाते हैं ये? ठीक है, और बाकी की सारी काम कर रही है। ओके, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं फिर एक और वीडियो के साथ।